हेलो हाँ नहीं मोर 5 मिनट फोन हो गया मतलब हाँ हाँ जाए साउंड नहीं आवाज़ भी हाँ जाए रिकॉर्ड हो रहा है
चले दूसरे खिलाने नीचे ऊपर हेलो हाँ ना ना सलाम जाऊया घर चावी दिला मुद्दा नाकाम करायची मुद्दा कामावर करायची पूरा कबाड़ी गला पूरा कबाड़ी गला
हाँ, गरम होता भाई काली देखून पड़ेगा गोटे बनाने था चलो ज़्यादा छोटा नहीं लागे तो ठीक है ना बराबर नहीं मुझे हाँ ठीक है सब कौन इसको हाँ ये तो उसी का लड़का है ये धन्यवाद बाबू